आपको दिखाते हैं, ये हमारे पोल्ट्री फार्म का टंकी है। आज इसमें हम H2O2 डालेंगे। आपको दवा हम दिखा रहे हैं, ये देखिए हमारा H2O2 का डब्बा है और इसमें हम 3 लीटर का H2O2 निकालेंगे, जो हम अपने इस पोल्ट्री फार्म में के टंकी में डाल देंगे, जिससे कि जो टंकी की पाइपलाइन वगैरह होती हैं बर्तन की, उसमें काई जम जाती हैं, तो वे काई वगैरह उसमें से कट के निकल जाते हैं, जिससे क्या होता है पाइपलाइन साफ़ हो जाती है। अभी हम आ गए हैं आपको टंकी पे अपने दिखा रहे हैं, ये देख रहे हो H2O2 डाल रहे हैं हम। अभी हम H2O2 डाल चुके हैं और हम नीचे जाकर गटवाल चालू कर देंगे, जिससे कि हमारे बर्तन में जो काई लगे हुए हैं वो साफ़ हो जाएंगे।